Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. I am Wasim Akram. I am going to deliver my first lecture on international law. Hope you all doing well. For the sake of information, main aap logo batata chalu ki international law jo hai group 6 jo revised syllabus hai CSS ka, to group 6 ka sabse important aur scoring subject hai. Easy one bhi hai. So many aspirants feel hesitation whether we should opt international law or not. So my advice to all them is that go through it. Best of luck all. Ab hum formally international law ke pehle lecture ki taraf aate hain. Sabse pehle main definition start kar lunga. International law is the norm for the body of customary and treaty rules which are considered legally binding by states in their intercourse with each other. Isme teen baatein sabse aham hai. Firstly, it is body of rules governing the relation between state. Ye ek aisa body hai jo ke state ke darmiyan, mukhtalif mulk ke darmiyan jo hai relation ko usko govern karta hai. Second, state regarding these rules unbinding on them. States regarding these rules unbinding on them. Thirdly, such rules derives from custom and treaties. Or third number, jo sabse important point hai, such rules derive from custom and treaties. Ye sare rules jo hai, aur ye rules regulation jo hai, ye basically extracted, these are extracted from custom and treaties. Ab custom aur treaty ke baare mein aap aage padhenge, to aap logo ko khud ba khud samajh aa jayega. Okay, what is custom and what is treaty? So let me tell briefly that custom is a habitual action, habit, etc. And treaty is an agreement between two or more countries, between or among two or more countries, person, state, etc. Achha. Definition ke baad jo sabse important question hai, जो कि रीडर के ज़हन में डायरेक्टली या इनडायरेक्टली अराइज होता है, कॉन्शियसली या अनकॉन्शियसली अराइज होता है, वो सबसे अहम क्वेश्चन ये है, इज इंटरनेशनल लॉ इज रियली लॉ? क्या इंटरनेशनल लॉ और लॉज ऑफ नेशन जो है वाकई एक लॉ है, वाकई एक कानून है? सो दे आर टू व्यूज इसके बारे में जो है दो स्कूल ऑफ थॉट है. एक का क्या मानना है, दिस इज नॉट अ ट्रू लॉ but it's a code of rules of conducts of moral force. Second school of thought jo hai iske contrary sochta hai, uska khayal kya hai, uska nazariya ye hai ki this is regarded as law in the same way binding upon the individual. Jis tarah baaki qanoon jo hai na nafizul amal hai, isi tarah jo hai ye law bhi apni usool ka parma karta. So nature of law ke bare mein two school of thought hai, और उसमें सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो है ऑस्टन व्यूज़ या ऑस्टन स्कूल ऑफ थॉट एंड ओपन हेम्स व्यूज़ और ओपन हेम्स स्कूल ऑफ थॉट. ऑस्टन व्यूज़ फर्स्ट हम लेंगे ऑस्टन व्यूज़ को. सो ऑस्टन वाज अ ब्रिटिश ज्यूरिस्ट ऑफ 19th सेंचुरी. ही इज़ ऑफ द व्यू इंटरनेशनल लॉ कैन नॉट बी कॉल्ड लॉ प्रॉपर इन द ट्रू सेंस. इंटरनेशनल लॉ को हम ट्रू सेंस में लॉ नहीं कह सकते. वजह क्या है, नाइदर सवर्न लेजिस्लेटिव अथॉरिटी टू इनेक्ट लॉ. इसमें सबसे पहले जो है इस तरह की कोई मुखन्निना इसके पीछे नहीं है जो कि कानून इसके लिए बना सके, नॉट देयर इज एनी एडुकेट सैंक्शन बिहाइंड इट. और इसके अलावा जो है ना इस तरह की कोई कानून वकायदा है. और इसके अलावा सबसे ज़रूरी बात जो इसके व्यूज़ में है वो ये है कि इसमें जो है इन्फोर्समेंट एजेंसी इसका कोई नहीं है. मतलब ये जो बॉडीज ऑफ रूल है, इज अ बॉडी ऑफ रूल जो कि इसको इन्फोर्स करने के लिए इसके पास मिलिट्री या इन्फोर्समेंट एजेंसी जो है वो नहीं है, तो इसलिए हम इसको लॉ प्रॉपर नहीं कह सकते. अच्छा, इसकी कंट्री जो सेकंड स्कूल ऑफ थॉट है ओपन हेम्स व्यूज और ओपन हेम्स स्कूल ऑफ थॉट. सो उसके मुताबिक सबसे पहले वो लॉ को डिफाइन करता है कि व्हाट इज लॉ.
सो उसके मुताबिक ला इज़ अ बॉडी ऑफ रूल्स फॉर ह्यूमन कंडक्ट विद इन अ कम्युनिटी विच बाय कॉमन कंसेंट ऑफ दिस कम्युनिटी शैल बी इंपोज बाय एक्सटर्नल पावर. उसका इंट्रोडक्शन जो है थ्री फोल्ड है, उसका थ्री फोल्ड इंट्रोडक्शन है. सबसे ज़रूरी बात जो है उसके इंट्रोडक्शन में ये है, देयर मस्ट बी अ कम्युनिटी, मस्ट बी अ बॉडी ऑफ रूल्स फॉर ह्यूमन कंडक्ट, एंड द थर्ड एंड लास्ट वन इज मस्ट बी कॉमन कंसेंट फॉर दैट कम्युनिटी. थ्री रूल्स के मुताबिक जो है हम इस लॉ को, इंटरनेशनल लॉ को ला कह सकते हैं. अब हम आएंगे बेसिस ऑफ इंटरनेशनल लॉ की तरफ. व्हाट इज द बेसिस ऑफ इंटरनेशनल लॉ ऑन विच द इंटरनेशनल लॉ इज बेस्ड? सो देयर आर थ्री थ्योरी. द फर्स्ट वन इज नेचुरलिस्ट थ्योरी, द सेकंड वन इज पॉजिटिविस्ट थ्योरी, एंड द थर्ड वन इज इक्लेक्टिक थ्योरी. सो नेचुरलिस्ट थ्योरिस्ट आर ऑफ द व्यू दैट International law is based on the law of nature. They are basically 16th and 17th century theorists. Naturalist theorists basically ye khayal karte hai that all laws is derived from God. Isme sabse important writer jo hai wo Grotius hai, Pfaffenhoff hai, and Wattle hai. Aur isko aapko batate chalu ki they are influenced by religious scholar. सेकेंड नंबर पे जो आता है वो पॉजिटिविस्ट स्कूल ऑफ थॉट है, पॉजिटिविस्ट थ्योरी है. इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट जो है वो इसका एक्सपोनेंट जो है वो है बैंकर शोइक. बेसिस ऑफ ही इज़ ऑफ द व्यू दैट बेसिस ऑफ इंटरनेशनल लॉ इज द कंसेंट ऑफ द स्टेट्स. द कस्टम एंड ट्रीटीज बाई विच कंसेंट ऑफ स्टेट इज अचीव्ड आर द बेसिस ऑफ इंटरनेशनल लॉ. इसके अलावा जो है मॉर्टेन और जिनलॉटी also have the same views regarding international law. So humne naturalist theory aur as well as positivist theory ke bare mein padha. So they both have the same the contrary approaches, and naturalist and positivist have extreme. So eclectic theory ek aisa middle approach apply karta hai. Jo third one hai वो है, ये है कि इक्लेक्टिक अडॉप्ट अ मिडल कोर्स. इंटरनेशनल लॉ डिराइव्ड फ्रॉम बोथ नेचुरल एंड वॉलेंट्री लॉ. मोस्ट रूल आर बेस्ड ऑन द बेसिस ऑफ कंसेंट ऑफ द स्टेट, इन अ फ्यू ऑफ देम ऑन द लॉ ऑफ नेचर. इसके जो मेन एक्सपोनेंट है उसका ख्याल है कि इंटरनेशनल लॉ जो है ज़्यादातर वो कंसेंट ऑफ द स्टेट्स, जो एग्रीमेंट होते हैं, जो ट्रीटीज़ होते हैं, जो एकॉर्ड होते हैं, उसके मुताबिक जो है बेस पाते हैं, और बहुत कम जो है वो लॉ ऑफ नेचर पर बेस होते हैं. सो ये मिडल अप्रोच जो है अप्लाई करते हैं, और मिडल दरमियान वाला रास्ता जो है अपनाते हैं कि इंटरनेशनल लॉ जो है वो अदा लॉ ऑफ नेचर पर बेस करता है, और अदा जो है वो कंसेंट ऑफ द स्टेट पर बेस करता है. अच्छा, अब हम आएंगे इन थ्योरी नेचर और डिफिनीशन के अलावा जो है जो हमारे पास है इंटरनेशनल लॉ का फंक्शन क्या है. बेसिकली हमारे जहन में ये भी क्वेश्चन अराइज होता है कि व्हाट इज़ द मेन फंक्शन ऑफ इंटरनेशनल लॉ, व्हाट इज़ द इम्पोर्टेंस ऑफ इंटरनेशनल लॉ, जो कि हमारा डे टू डे लाइफ है, हमारा रूटीन लाइफ है, उसमें इंटरनेशनल लॉ क्या किरदार अदा करता है. सो द फर्स्ट वन इज़ मेंटेनेंस ऑफ इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी. सो मेंटेनेंस ऑफ इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी आर द बेसिक. सो दिस इज़ द मेन टास्क ऑफ इंटरनेशनल लॉ टू मेंटेन पीस एंड ऑर्डर. अच्छा, सेकेंड नंबर पे जो इसका फंक्शन है वो है डिवेल्प फ्रेंडली रिलेशन अमॉन्ग नेशंस. इंटरनेशनल लॉ का जो सेकंड फंक्शन है वो ये है कि ये दोस्ताना ताल्लुकात जो है कायम करेगा नेशन के दरमियान, कौमों के दरमियान जो है वो दोस्ताना ताल्लुकात कायम करेगा. द थर्ड वन इज़ अचीव इंटरनेशनल कोऑपरेशन थ्रू रीजनल ऑर्गेनाइजेशन, थ्रू इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, through agreement, through accord, through treaties, and whatever form.
ASP.NET is solving integration problem is the basic aim of international law. جو کی بین الاقوامی سطح پر جو مسائل ہوتے ہیں اس کو حل کرنا جو ہے انٹرنیشنل لا کا ایک فنکشن ایک فیل ہے. The fourth one is settle international disputes. جو بین الاقوامی جھگڑے ہوتے ہیں جو تنازعات ہوتے ہیں اس کو حل کرنا جو ہے انٹرنیشنل لا کا ایک اور ذمہ داری ہے. اور اس کے علاوہ جو fifth one is provide self determination freedom and human rights. اچھا ہیومن رائٹ کو پرووائڈ کرنا اور سیلف ڈیٹرمنیشن جو ہے فریڈم ہے یہ ساری چیز کو پرووائڈ کرنا یہ بھی انٹرنیشنل لا کا جو ہے ایک ٹاسک ہے. دا سکس ون از ریفرین فرام تھریٹ اور یوز آف فورس بائی اسٹیٹ اگینسٹ اینی اسٹیٹ. آل اسٹیٹ آر ایکول ویدر دے آر اسمال اور لارج اور سپر پاور اور اینی ادر, لیکن وہ ایک جیسی ہے اور سوورن ہے. سو یہ تھریٹ جو کہ کسی کو دھمکی دینے سے باز رکھتا ہے. اچھا اب ہم آتے ہیں سینکشنز آف انٹرنیشنل لا. سینکشن جو کہ قواعد و ضوابط ہے, کچھ رولز ریگولیشن ہے آپ انٹرنیشنل لا کی یا کچھ پابندیاں اس کے بارے میں انٹرنیشنل لا کیا کام کرتا ہے. سو If rules are violated or obligations contained therein are not observed by the subjects, enacted specific penalty which is enforced in order to enforce obedience to Allah. اچھا دو قسم کی سینکشن ہے. سینکشن جو ہے ایک سینکشن بائی اسٹیٹس, دا سیکنڈ ون از کلیکٹیو سینکشن. ایک اسٹیٹ میں اپلائی سینکشن بائی مینس آف سیلف ہیلپ, مطلب یو ایس اے ہے, رشا ہے, اس کے علاوہ جو ہے جرمنی ہے, کچھ ایسے ممالک ہے, پاور فل ممالک ہے, چائناز ہے. سو وہ سینکشن جو ہے سیلف ہیلپ کے تھرو جو ہے سینکشن اپلائی کر سکتی ہے. لیکن ایک کلیکٹیو سینکشن ہے اور کلیکٹیو سینکشن جو ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے. نوٹیبل آف دیم از یونائٹیڈ نیشن آرگنائزیشن. جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ یونائٹیڈ نیشن جو ہے اقوام متحدہ وہ کیا کرتا ہے اپلائی کرتا ہے. اچھا سینکشن میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اٹس پاسچولیٹ اکنامک فائنانشل اینڈ ملٹری سینکشن انڈر چپٹر سیون. چپٹر سیون جو ہے یو این او کا, تو اس کے مطابق اس کی چپٹر سیون کے مطابق جو ہے ملٹری سینکشن, فائنانشل سینکشن, اکنامک سینکشن جو ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں, وہ کسی بھی کنٹری پر اپلائی کر سکتے ہیں. آلسو اپلائی پولیٹیکل سینکشن, پولیٹیکل سینکشن, حتیٰ کہ پولیٹیکل سینکشن بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اور اکنامک سینکشن جو ہے economic sanctions apply under the authority of security council. جو economic sanction ہے وہ security council کے authority اندر جو ہے apply کر سکتے ہیں. جنرل اسمبلی کے پاس یہ قانون نہیں ہے, اختیار نہیں ہے کہ وہ economic sanction کسی بھی country پر apply کر سکے. اچھا اکنامک سینکشن یا دوسری سینکشن کا مطلب یا پرپز کیا ہوتا ہے؟ دا مین پرپز آف دا اکنامک سینکشن از ٹو ہرٹ دا اکانومی آف دا اسٹیٹ وچ از وائلیٹڈ دا رولز. ہمارے پاس بہت ساری مثالیں ہیں, جس طرح میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سعودی افریقہ جو کہ 1977 میں, عراق میں 1990 میں, لیبیا 1992, اور کرنٹلی جو ایران ہمارے پاس جو اس کا سینکشن جو ابھی ابھی 2015 میں اس سے سینکشن اٹھ چکے ہیں, تو وہ ایران تھا جو کہ اس پر کلیکٹیو سینکشن جرمنی, یونائٹیڈ نیشن اور اس کے علاوہ جو ہے امریکہ نے اپلائی کی تھی. اب ہم آتے ہیں سورسز آف انٹرنیشنل لا کی طرف. واٹ از دا بیسک سورسز آف انٹرنیشنل لا؟ اے کوئسچن ارائیزز از ٹو ویئر فرام از ٹو فرام ویئر سچ رولز ہیو کم into international. اچھا انٹرنیشنل لا جو ہے سو اس طرح کے قوانین جو ہے یہ کہاں سے, اس طرح کی جو چیزیں جو ہے وہ انٹرنیشنل لا کو کہاں سے آتے ہیں, یہ مواد اس کو کہاں سے ملتے ہیں جو کو جس کی بنیاد پر یہ اپنا سب کچھ چلاتے ہیں. سورسز کو ہم ڈیفائن بھی اس طرح کر سکتے ہیں. میتھڈز بائی وچ ہیو بین ڈسکور از نون از سورسز.
सो देयर आर डिफरेंट सोर्सेज ऑफ इंटरनेशनल लॉ, और उसमें सबसे ज़्यादा नोटेबल जो है वो कस्टम है, ट्रीटीज़ है, जनरल प्रिंसिपल ऑफ लॉ रिकग्नाइज बाय द सिविलाइज्ड नेशंस, जुडिशियल डिसीजंस, राइटिंग ऑफ ज्यूरिस्ट, द सिक्स्थ वन इज़ इक्विटी, एंड द सेवन इज़ रिजोल्यूशन ऑफ द जनरल असेंबली. अच्छा, सबसे पहले जो डिफाइन करेंगे वो कस्टम होगा. सो व्हाट इज़ कस्टम? कस्टम सबसे ओरिजिनल और ओल्डेस्ट सोर्स है, और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट भी है इंटरनेशनल लॉ में. और जो इंटरनेशनल लॉ का ज़्यादातर मेन पार्ट है वो कस्टमरी रूल्स पर जो है वो बेस करता है. अच्छा, कस्टम है क्या? इंटरनेशनल कस्टम जो है एक ऐसा हैबिचुअल एक्शन है, या इंटरनेशनल लॉ इन सिंपल वर्ड, इंटरनेशनल लॉ मीन्स अ काइंड ऑफ क्वालिफाइड प्रैक्टिस डिस्टिंग्विश्ड फ्रॉम अदर्स. अच्छा, ये कस्टम ये जनरल भी हो सकती है, ओरिजिनल भी हो सकती है, यूनिवर्सल भी हो सकती है, ओरिजिनल भी हो सकती है. लेट्स सपोज फॉर एग्जांपल हम पाकिस्तान में कस्टम जो है वो करते हैं, लेकिन अमेरिका में वो सेम टू सेम फॉलो नहीं होता. अमेरिका में कस्टम होता है लेकिन पाकिस्तान में फॉलो नहीं होता. तो ये रीजनल भी हो सकते हैं, यूनिवर्सल भी हो सकते हैं, जनरल भी हो सकते हैं. लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक बात क्लियर करना चाहता हूँ कि कस्टमरी रूल्स आर दोज रूल्स विच आर फॉरेक्टस बाय मोस्ट ऑफ द स्टेट. के कस्टमरी रूल्स वो रूल्स होते हैं जो कि ज़्यादातर या मेजॉरिटी स्टेट जो है उसको प्रैक्टिस करते हैं, नॉट कि एक सिंगल स्टेट या एक पावरफुल स्टेट जो है उसको प्रैक्टिस करेगा तो वो कस्टमरी रूल होगा. इस तरह की कोई खास जाबिता नहीं है. जो मोस्ट ऑफ द नेशन इसको प्रैक्टिस करता है उसको कस्टमरी रूल कहा जाता है. अच्छा, एक यूजेज है. यूजेज जो होता है वो इज ए जनरल प्रैक्टिस होता है, जबकि कस्टम जो होता है वो दैट इज नॉट अ जनरल प्रैक्टिस बट मोर देन मेयर हैबिट. प्रैक्टिस थ्रू एजेस इज अ हैबिट, थ्रू एजेस इज अ हैबिट. और इसका ब्रीच जो है, कस्टमरी लॉ का ब्रीच जो है, इज़ रिगार्डेड इज इलीगल एक्ट. इसको इलीगल एक्ट कहा जाता है, जो इसको तोड़ता है, इस कानून को जो भी तोड़ता है तो वो इलीगल एक्ट होता है. अच्छा, सेकंड जो इम्पोर्टेंट सोर्स है वो ट्रीटीज़ है. ट्रीटीज़ जो है मुख्तलिफ नामों के साथ जाना जाता है, नामों से जाना जाता है. इसमें एकॉर्ड भी है, एग्रीमेंट पे प्रोटोकॉल भी है, और बहुत सारे नाम है इसका. सो ट्रीटी क्या है? इन एग्रीमेंट बिटवीन टू और मोर स्टेट्स बाय विच दे क्रिएट रिलेशनशिप. ट्रीटी बेसिकली दो एंटिटी या दो मुल्कों, दो शख्सों के दरमियान जो है, दो या दो से ज़्यादा जो अशखास जो है या स्टेट्स जो है उसके दरमियान जो है एग्रीमेंट को कहा जाता है. अच्छा, ट्रीटी में क्लियर और प्रिसाइज रूल होते हैं. ये सबसे इम्पोर्टेंट सोर्स है इंटरनेशनल लॉ का. और साथ ही साथ आपको ये भी बताता चलूँ कि आर्टिकल 38 ऑफ द स्टैट्यूट ऑफ इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के थ्रू से जो है ये ट्रीटी को यूज़ कर सकते हैं. इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो कि आलमी अदालत, जिसको आप आलमी अदालत भी कह सकते हैं, और जो कि पहले परमानेंट कोर्ट ऑफ जस्टिस हुआ करता था. अच्छा, लेकिन यहाँ पे एक डिफरेंस है, और डिफरेंस ये है कि ट्रीटी जो है, ट्रीटी मेकिंग प्रोसेस इज़ रैपिड. ट्रीटी मेकिंग प्रोसेस जो है बहुत ज़्यादा तेज़ और क्विक होता है, लेकिन कस्टमरी रूल जो होता है उसका प्रोसेस जो है इंतहाई स्लो होता है. मतलब एक हैबिट जो है वो जब इंसान या एक माशरे में पुख्ता होता है तो काफ़ी टाइम लेता है. तो कस्टमरी रूल इज़ अ स्लो प्रोसेस वाइल ट्रीटी इज़ अ रैपिड एंड क्विक प्रोसेस. अच्छा, थर्ड जो इम्पोर्टेंट सोर्स है वो जनरल प्रिंसिपल ऑफ लॉ रिकग्नाइज बाई द सिविलाइज नेशन. अच्छा, पैराग्राफ 1C ऑफ द आर्टिकल रिकग्नाइज इट अ थर्ड इम्पॉर्टेंट सोर्स ऑफ इंटरनेशनल लॉ. अच्छा, ये इंस्टीट्यूट जो है परमानेंट कोर्ट ऑफ जस्टिस या ICJ का जो इंस्टीट्यूट है, परमानेंट कोर्ट ऑफ जस्टिस, आप लोगों की इंफॉर्मेशन के लिए, दिस वॉज फॉर्म बाय द एडवाइजरी कमिटी ऑफ द ज्यूरिस्ट अपॉइंटेड बाय द काउंसिल ऑफ द लीग ऑफ नेशंस. जो लीग ऑफ नेशन था जो कि 1919 में ये कायम हो चुका था, तो उसकी एक एडवाइजरी बोर्ड था ज्यूरिस्ट का, और उसने ये बनवाया था.
So, after long debate, inserted under Article 38, 3 of the state of Permanent Court of Justice, same text has been included under Article 31, 38, 1C of ICJ. तो ये टेक्स्ट जो है जो पहले परमानेंट कोर्ट ऑफ जस्टिस का आर्टिकल 38(3) था, तो अब आईसीजे का इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के जो आर्टिकल 38(1)C है, इसमें सेम टू सेम वही के वही मौजूद है। अच्छा, जो फोर्थ सोर्स है वो है जुडिशियल डिसीजंस। जुडिशियल डिसीजन जो है ये सब्सिडियरी मीन्स ऑफ इनडायरेक्ट सोर्स ऑफ इंटरनेशनल लॉ है। सो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस इट प्रेजेंट इज द मेन इंटरनेशनल जुडिशियल ट्राइब्यूनल। हाउ ये कानून नहीं बनाता, इंटरनेशनल लॉ जो है ये आईसीजे खुद खुद जो है वो खुद से कानून नहीं बनाता। नंबर ऑफ डिसीजंस ऑफ द ब्रिटिश प्राइस कोर्ट्स हैज बीन एक्नॉलेज यूनिवर्सली एज अथॉरिटेटिव डिक्लेरेशन ऑफ लॉ। वो उस सूरत में ये सारी चीज़ें जो ब्रिटिश प्राइस कोर्ट्स है उससे ली गई है, जो कि ऊपर दिए गए तमाम जो सोर्सेज है, जो थ्री सोर्सेज है, उसमें एक फैसला जो है मौजूद न हो, तब वो क्या कर सकते हैं आईसीजे जो है ये जुडिशियल डिसीजन जो है वो अप्लाई कर सकते हैं इन द केस ऑफ नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ रूल्स। अच्छा, द फिफ्थ वन इज राइटिंग्स ऑफ ज्यूरिस्ट। द फिफ्थ सोर्स ऑफ इंटरनेशनल लॉ इज राइटिंग्स ऑफ ज्यूरिस्ट। बहुत सारे ज्यूरिस्ट ऐसे हैं जो कि इसने उसने इस फील्ड में बहुत ज़्यादा महारत हासिल की, बहुत ज़्यादा काम किया, तो इसके उसको साइटेड किया जा सकता है। इसमें सबसे मशहूर जो है वो ग्रोटियस है। दे आर ऑल्सो नोन एज द फादर ऑफ लॉ ऑफ नेशन। वेटल है एंड वेंकर शोएक है और कोटेड इन आईसीजे। ये जो है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में ये तीनों जो है रिपीटेडली ये साइटेड किए जाते हैं। लेकिन फॉर द सेक ऑफ इंफॉर्मेशन, दिस सोर्स मे बी रिजॉर्टेड द फाइनल रिजॉर्ट व्हेन ऑल अदर सोर्सेज फेल्ड। तो ये फाइनल सोर्स कंसिडर किया जाता है। इसमें हार्वर्ड रिसर्च ड्रॉप, सेक्रेटेरिएट मेमोरेंडा, ह्यूग कोडिफिकेशन जो कॉम्पन्स है 1930, ये सबसे इम्पोर्टेंट सोर्सेज हैं। द सिक्स इम्पोर्टेंट सोर्स इज इक्विटी। दिस इज़ नॉट बीन मेंशन इंस्टीट्यूट ऑफ आईसीजे, या आईसीजे के जो इंस्टीट्यूट है, आईन है, कानून है, उसमें मेंशन नहीं है। लेकिन जो ग्रेट इम्पोर्टेंस वहाँ पे रखता है जहाँ पे रेडिली कानून जो है अवेलेबल नहीं होता। बेसिकली द रूल्स ऑफ इक्विटी जो है ये इंटरनेशनल लॉ का कोई बुनियाद नहीं बनाता, कोई हिस्सा नहीं बनाता, बल्कि नॉट अ सोर्स बट इट्स रूल्स ट्रांसफॉर्म इनटू कस्टमरी रूल्स विद द पैसेज ऑफ टाइम। लेकिन वक्त के साथ साथ जो है ये कस्टमरी रूल का हिस्सा जो है वो बन जाता है, और मुख्तलिफ केसेस में इक्विटी के मेंशन हो चुकी है, जिस तरह यूएसए वर्सेस कनाडा केस, कॉन्टिनेंटल शेल्फ जो लीबिया वर्सेस माल्टा केस है, एक्सेट्रा वगैरह वगैरह, जो कि मुख्तलिफ केसेस में इसको मेंशन किया गया है। द लास्ट वन इज़ रिजोल्यूशन ऑफ द जनरल असेंबली। अच्छा, रिजोल्यूशन ऑफ जनरल असेंबली, यूनाइटेड नेशन जो एक इंटरनेशनल बॉडी है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, उसका इजलास जो है हर साल थर्ड वीक ऑफ सितंबर में होता है। तो उसमें ज़्यादातर जो है वो रिजोल्यूशन जो है अडॉप्ट होते हैं। तो बहुत सारे ममालिक इस कस्टमर रूल को फिर अप्लाई करते हैं, इसको अडॉप्ट करते हैं। तो इसमें सबसे अहम जो है हमारे पास जो है ह्यूमन राइट, जो 1948 में 10th ऑफ दिसंबर 1948 में इसको अनाउंस किया गया था, यूएन डिक्लेरेशन था। इसके अलावा राइट ऑफ सेल्फ डिफेंस है, नॉन इंटरवेंशन है। इसके अलावा जो है प्रोहिबिशन ऑफ द यूज़ ऑफ न्यूक्लियर वेपन्स 1961 है, डिक्लेरेशन ऑफ परमानेंट सॉवरेनिटी ओवर नेचुरल रिसोर्स 1962 एक्सेट्रा है। तो हमारे पास बहुत सारे कन्वेंशन है, बहुत सारे ट्रीटी है, एग्रीमेंट है, जो कि हम अप्लाई कर सकते हैं।